गाइस मिलिए इस लड़के से जो दुनिया की कोई भी चीज चॉकलेट की मदद से बना देते हैं। तो गाइस इसे एक लड़की चैलेंज देती है कि तुम मुझे चॉकलेट की मदद से घड़ी बना के दिखाओ और वो घड़ी मुझे बिल्कुल रियल लगनी चाहिए। तो गाइस लड़की की यह बात सुनकर ये भाई सब गुस्से से लाल हो जाते हैं और चॉकलेट से घड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आपको शुरू में कुछ भी समझ नहीं आएगा, लेकिन लास्ट में लड़का चॉकलेट की मदद से इतना सुंदर घड़ी बना के दिखाएगा, इसे देखने के बाद आपके भी होश उठ जाएंगे। तो गाइस वो देखने से पहले एक माँ जो कठिन से कठिन परिस्थिति में भी अपने बच्चों का साथ देती है, उनके लिए प्लीज एक लाइक कर दीजिए। और जिनके दिल में माँ के लिए प्यार नहीं हो कृपया इस वीडियो से दूर रहे, और जिनके दिल में माँ के लिए थोड़ा सा भी प्यार हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके आई लव यू माँ जरूर लिखें। तो गाइस लास्ट में आप देख ही लो कि इस भाई ने चॉकलेट की मदद से कितना सुंदर घड़ी बना दिया।